अपना YouTube चैनल MK टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। देख सकते हैं कि एक मेरे पास उषा कंपनी का एक सीलिंग फैन है। इस सीलिंग फैन में क्या समस्या है, इस समस्या के बारे में सबसे पहले समझेंगे कि यह सीलिंग फैन है। तो जब घुलाते हैं तो पूर्व पे ना घुलता है, इसमें घुलने में किसी प्रकार का दिक्कत ना है। आपको आवाज़ भी हम इसमें सुनाते हैं, सुन सकते हैं कि गन की कुछ आवाज़ आती है। और अपने हाथों से अंगुलियों की सहायता से जब इसे घुलाते हैं तो यह घुलता है। लेकिन इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि जब इसमें हम फेस और न्यूट्रल जब सप्लाई देते हैं तो यह पंखे गूं गूं की आवाज़ शुरू करता है। इसका समस्या का समाधान हम कैसे करेंगे, इसके बाद आपको हम आवाज़ भी सुनाते हैं, सुन सकते हैं इसका आवाज़ कैसे, जैसे इसमें हम सप्लाई दे रहे हैं तो किस तरीक़ा से ये पंखे से ज़बरदस्त आवाज़ आ रहा, सुन सकते हैं। इसका गुनगुनाहट ये भूल नहीं रहा है। देखिए हमारा बल्ब सीरीज का बल्ब, किसी भी उपकरण जब छोटा उपकरण हो, जब सीरीज से घुल जाता है यह ठीक माना जाता है। जब सीरीज से ना घुलते हैं ये गलत माने जाते हैं। और इसको जैसे इसमें फर्स्ट सप्लाई दे रहे हैं तो यह गुनगुनाहट की आवाज़ सुनाई देता है, ये भूल नहीं पाता है। अभी इसको हम पूरे खोलकर आपको हम दिखाते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। देख सकते हैं जैसे ही इसका कंडेंसर स्टैंड और कैपेसिटर को मैंने छुड़ा लिया, फिर इसके बाद तीनों वायर को बारी बारी से चेक करेंगे कि यह सही है कि गलत है। इसके बाद देखिए सीरीज बोर्ड में हम लगा दिए हैं। इसके बाद देख सकते हैं हमारा ये सही बता रहा है, ये भी सही बता रहा है। और ये बॉडी शॉर्ट भी नहीं है, इसमें किसी प्रकार की समस्या नहीं, सिर्फ गुनगुनाहट की आवाज़ आ रहा है। और भी हम इस कैपेसिटर ऑयल कैपेसिटर है, इस जो सबसे अच्छे होते हैं ब्रांड का, इसमें देख सकते हैं बल्ब कितना तेज गति से ब्लो कर रहा है। ये भी हमारा कैपेसिटर सही माना जाएगा। लेकिन जब इसे शॉर्ट लगा कर देखते हैं तो ये भी सही है। अब इसे हम पूर्व पे ना, इसको खोलने के बाद आपको दिखाते हैं कि इसमें कौन सा प्रॉब्लम है। देख सकते हैं जैसे ही हम इसका बॉडी को जब इसके अंदर से खोलें तो इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम की देख सकते हैं ये तुतिया लगा हुआ है। और भी इसका जो कनेक्शन है ये जला हुआ है। कनेक्शन देख सकते हैं किस तरीक़ा से इसका कनेक्शन शॉर्ट हो गया है, अंदर से ही शॉर्ट होवल है। ये दोबारा रिपेयरिंग था और देख सकते हैं हरा कलर का यहाँ पे शॉर्ट हो गया, इसका कनेक्शन वायर ही शॉर्ट होवल है। और भी जब कनेक्शन वायर भी शॉर्ट होते हैं तो इसके अंदर ये रोटर के अंदर जब मैग्नेटिक फील्ड जब नहीं बन पाते हैं या तेज़ गति से चक्कर नहीं लगा पाते हैं, और जैसे नहीं चक्कर लगावेगा तो पंखे से गूं गूं की आवाज़ सुनाई पड़ता है, जिसके कारण ये पंखे नहीं घुल पाते हैं। इसका कनेक्शन भी शॉर्ट है। इसके बाद इसका जो कॉइल है ये भी कॉइल बॉडी शॉर्ट है। इसके बाद इसमें और भी सबसे बड़ी प्रॉब्लम दिखाना चाहते हैं कि ये जो धूरा है, सॉफ्ट जिसको अंग्रेजी में बोला जाता है सॉफ्ट, ये सॉफ्ट को एक बार रिपेयरिंग किया हुआ है। आपको अच्छी तरह से हम दिखा रहे हैं कि इसका जो सॉफ्ट है किसी मिस्त्री के यहाँ किसी सेंटर पंच या छेनी के द्वारा ये काटा हुआ है। क्योंकि जब न्यू सॉफ्ट होते हैं ये काफ़ी चिकना चाकन होते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे एक भुनी भी दाग नहीं होते हैं, काफ़ी प्लेन होते हैं। लेकिन आपको दिखाते हैं कि यहाँ पे सॉफ्ट कट गया है, पूर्व पे ना कटा हुआ, पहले से ये रिपेयरिंग था। इसको काट कर अच्छी तरह से बेरिंग को सेट कर दिया गया था, जिसके कारण कुछ दिनों तक चला था। लेकिन सॉफ्ट जैसे ही कट जाते हैं तो इस सॉफ्ट को आपको बदलना पड़ता है। बदलने के लिए आपको एक बम्बो, देख सकते हैं ये बम्बो है, बम्बो पर रखकर हथौड़ी की सहायता से जैसे उल्टा मारते हैं ये सॉफ्ट आसानी से निकल जाता। यदि कोई मिस्त्री फिर से इसको रुखा बना के यदि सेट कर देता, 10 दिन चलेगा, 15 दिन चलेगा, फिर पंखे जाम हो जाएगा और आपका कॉइल भी जल जाता है। लेकिन जब इस कॉइल को आपको निकालना रहता है तो हथौड़ी की सहायता से जब इसे ठोक देते हैं तो ये आसानी से काफ़ी हार्ड बैठा हुआ, जिसके कारण ये नहीं खुल रहा। और इसका जो सेपरेट पेपर होते हैं, जो पीवीसी जो पेपर लगे रहते हैं, इसमें ये पेपर हथौड़ी की सहायता जैसे इस पर चोट बज जाता है तो ये पेपर टूटकर बाहर निकल जाते हैं, जिसके कारण इसके पूरे बॉडी में लाइन आ जाता है और ये चल नहीं पाता है। इस कारण से इसका सॉफ्ट और बाइंडिंग भी आपको चेंज करना पड़ता है। इसलिए किसी पंखे में
आपको हम बताते हैं 2-3 बीमारी सबसे ज़्यादा पंखे में आता है। पंखे चलते चलते रुक गया तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसका हम कैपेसिटर चेक करेंगे। कैपेसिटर यदि सही है तो जो पंखे से 3 वायर या 4 वायर निकलते हैं इसको चेक करेंगे, यह भी सही है तो आपका सॉफ्ट या गूं गूं की आवाज़ आता होगा तो आपका सॉफ्ट को बदलना पड़ेगा। दूसरी बार होता है कि पंखे से बहुत ज़ोर से आवाज़ आ रही है, इसका क्या कारण है कि आपका 6201 और 6202 नंबर की बेरिंग लगा रहता है। ये बेरिंग को आपको बदल देना है, आपका आवाज़ चुप्पियों में दूर हो जाएगा। तीसरी समस्या होता है कि पंखे का स्पीड धीरे धीरे कम जाता है, इसका क्या कारण है, आप कैपेसिटर को बदल दीजिए। 315 पहले जो जैसी न्यू बाइंडिंग होते हैं तो 225 या 250 का कैपेसिटर का प्रयोग किया जाता है, लेकिन जैसे ये डिस्चार्ज होते हैं तो 315 का आप लगा दीजिए, आपका पंखे का स्पीड पहले की ही जैसा हो जाएगा, इसमें किसी प्रकार का दिक्कत। चौथी समस्या होता है कि मैंने कैपेसिटर भी लगा दिया, इसके बाद भी पंखे का स्पीड नहीं बदल रहा है, नहीं बढ़ रहा है, क्या कारण हो सकता है। तो इस प्रकार के आपको दिखाते हैं तुतिया देखिए जो हरा कलर का जो बैठ जाते हैं, ये जिसका नाम है तुतिया, जो एक कॉइल दूसरे कॉइल के बीच में ही शॉर्ट हो जाते हैं। आपका सारे लीड का भी कनेक्शन सही बताता लेकिन स्पीड नहीं पकड़ पाता, इसका यही कारण कि तुतिया जहां भी लग जाता है। तुतिया है जो विद्युत धारा को सप्लाई जाने से विरोध करता है, रुकावट पैदा कर देता है। तुतिया जो ऑक्साइड का एक परत जमा देता है, जिस पर का आप लोग देखे होंगे कि जैसे आप टोका फंसाते हैं, अपने घर में लाइन लाते हैं तो बरसात के मौसम टोका को बार बार हिलाना डुलाना पड़ता है, अर्थात एल्युमिनियम के ऊपर एक ऑक्साइड का परत जम जाता है, जिसके कारण सप्लाई आपके घर में पूर्ण पेना नहीं आ पाता और आपके घर में लगे उपकरण भी नहीं चल पाते। इसी कारण से इसके बीच में भी बॉडी शॉर्ट हो जाने के कारण भी सारे सप्लाई सही बताता है लेकिन यह ठीक ढंग से नहीं चल पाता है। इस कारण से अब इसको हमको क्या करना पड़ेगा, इसका सॉफ्ट बदलना पड़ेगा, इसका कनेक्शन करना पड़ेगा, इसके बाद ही ये पंखे सही ढंग से चल पाएंगे, अन्यथा पंखे नहीं चल पाएगा। इसलिए जिन बच्चों को यदि इलेक्ट्रिक का काम सीखना चाहते हैं तो हमारा यूट्यूब चैनल है इलेक्ट्रिकल सेंटर में आप सभी प्रकार के गैस देते हैं, सभी प्रकार की सुविधा 24 घंटा बिजली से परिपूर्ण, किसी प्रकार की समस्या नहीं होता है। और बहुत सारे स्टूडेंट पूछते हैं कि सर पहले ही पैसा ले लीजिएगा तो नहीं, आपको 4 से 5 दिन का हम मौके देते हैं, 5 दिन आप पढ़ के देखिए, पसंद पड़ेगा सीखिए, यदि ना पसंद पड़ता आप फ्री में आप अपने घर पर चले जाइए।